तुम्हारा भाई बबलू शोरूम में है और आज ये जेट ब्लैक थार मेरी है। बबलू, ये तो अब बिल्कुल इन्फ्लुएंसर वाली बात हो गई। ओए लाडले, अपनी भाभी के लिए एक थार निकाल और मेरा कार्ड स्वाइप कर सा। बबलू, तुम सच में अब तक के सबसे अच्छे बॉयफ्रेंड हो। तो दोस्तों कैसे हो तुम सब। आज मैं तुम्हें बताऊंगा कि हिंदी ब्लॉग एआई वीडियो के लिए परफेक्ट प्रॉम्प्ट कैसे लिखते हैं, जिससे तुम्हें नो ऑडियो जनरेटेड या फिर ऐसा कुछ इश्यू नहीं आएगा कि आपने वीडियो जनरेट होगी आपकी और आपकी साउंड जनरेट नहीं हुई। आजकल बहुत प्रॉब्लम चल रही है Veo 3 में। ओनली वीडियो जनरेट हो जाती है लेकिन उसमें ऑडियो नहीं आती और वीडियो भी इतनी प्रॉपर अच्छे से जनरेट नहीं हो पाती। तो इस वीडियो में मैं तुम्हें बता दूंगा कि तुम एक परफेक्ट प्रॉम्प्ट कैसे लिख सकते हो जिससे हिंदी ऑडियो भी जनरेट होगी और अच्छे से जनरेट होगी। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको इस वीडियो को दिखा देता हूँ। आप जैसे इस वीडियो को प्ले करते हैं तो यहाँ पे वीडियो तो जनरेट हो गई लेकिन इसमें ऑडियो नहीं आ रही। इसका प्रॉम्प्ट आप देखोगे तो मैंने यहाँ पे नीचे डायलॉग लिख रखा है और इसका गर्लफ्रेंड का भी डायलॉग लिख रखा है, लेकिन इसने यहाँ पे ऑडियो जनरेट नहीं की। तो अब मैं आपको बताता हूँ इसके पीछे क्या रीज़न। तो मैंने यहाँ पे डायलॉग जो है वो इंग्लिश में लिख रखा है। Veo 3 कई बार इंग्लिश समझ नहीं पाता, तो अपने को क्या करना है। अब जैसे आप चैट जीपीटी से कोई सीन उसको देते हैं तो उसका आप प्रॉम्प्ट लेते हैं। अब जैसे मैंने इसको एक सीन दिया, सेम यही सीन कि बंदर शोरूम में है और इसकी गर्लफ्रेंड भी है साथ में। तो मैंने इसको ये सीन दिया तो इसने सेम यही प्रॉम्प्ट मुझे लिख के दे दिया जो मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया और फिर ये मेरी वीडियो बन गई लेकिन इसकी ऑडियो नहीं आई। तो यहाँ पे गलती ये हुई कि मैंने यहाँ पे ये जो डायलॉग है ये इंग्लिश में लिखवाया है। अपने को क्या करना है, अपने को ये करना है डायलॉग इंग्लिश में लिखवाना है चैट जीपीटी से। अब ये वाला प्रॉम्प्ट देखो, यहाँ पे डायलॉग देखो, तो ये जो डायलॉग है इसमें ये इंग्लिश में लिखा हुआ है लेकिन इसको भी आप डायरेक्ट पेस्ट कर देंगे तो ये इंग्लिश में जनरेट होगी। तो अभी अपने को क्या करना है, इस प्रॉम्प्ट को पेस्ट करना है कहीं पे और ये जो ऊपर वाला डायलॉग जहाँ से स्टार्ट होता है यहाँ पे लिखना है इन हिंदी और नीचे ये डायलॉग जहाँ पे एंड होता है वहाँ पे भी इन हिंदी लिखना है और ये वाला डायलॉग भी एंड होता है वहाँ पे भी इन हिंदी लिखना है। तो बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, चैट जीपीटी से इंग्लिश में डायलॉग लिखवा रहे हैं और Veo 3 को बोल रहे हैं कि इसको हिंदी में कन्वर्ट कर दे, तो वो खुद ही हिंदी में डायलॉग कन्वर्ट करके अपने को एक अच्छी वीडियो दे देगा। तो इसको कॉपी करेंगे और यहाँ पे जाएंगे Veo 3 में पेस्ट कर देंगे और फिर एंटर कर देंगे। तो अभी देखो मैंने इसके बाद ये वीडियो जनरेट किया, अब इसकी साउंड सुनो। ओए लाडले, अपनी भाभी के लिए एक थार निकाल और मेरा कार्ड स्वाइप कर सा। पेमेंट हो गया। एक वीडियो मैं तुम्हें और दिखाता हूँ, अब ये वीडियो देखो दोस्तों इसकी तुम्हारा साउंड। भाई बबलू शोरूम में है और आज ये जेट ब्लैक थार मेरी है। बबलू, ये तो अब बिल्कुल इन्फ्लुएंसर वाली बात हो गई। तो सेम यही तरीका मैंने यूज़ किया है। प्रॉम्प्ट तो आप इंग्लिश में लिखो लेकिन Veo 3 में आप बोलो कि इसको हिंदी में डब करना है। आई होप आपको ये ट्रिक अच्छी लगी होगी। इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ऐसी सीक्रेट ट्रिक आपको इस चैनल पे ही देखने को मिलती है।